हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक आज स्पेशल अनबॉक्सिंग में। ये मेरे हाथ में है ईवो फॉक्स फायरब्लेड एक्सट्रीम्स का कीबोर्ड एंड माउस, गेमिंग कीबोर्ड एंड माउस है। तो आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे आपके सामने, और साथ के साथ हम हैं लाइव स्ट्रीम में। तो लाइव स्ट्रीम में भी हम कर रहे हैं आपके सामने, है ना। तो मैं आपको दिखा दूँ, देखिए ये है मेरा पुराना कीबोर्ड, ये देखिए, दिख रहा है आपको, ये है मेरा पुराना कीबोर्ड। और इसको हम रिप्लेस करेंगे अपने ईवो फॉक्स फायरबॉल के गेमिंग कीबोर्ड से। चलिए देखते हैं क्या उसका रिव्यू होगा। मैं आपके सामने आपको बताऊंगा आप कि क्या उसका रिव्यू होता है। तो जैसा मैंने बताया, ये मेरा पुराना कीबोर्ड है। अब हम इसको रिप्लेस करेंगे अपने नए कीबोर्ड से। तो इसको कर देता हूँ साइड में, है ना, और इसको खोलते हैं। तो ये ऑफिस में आ गया था मेरे पास, बट मैंने कहा इसकी अनबॉक्सिंग आप लोगों के सामने करूँगा, तो इस वजह से मैंने इसे ओपन ही नहीं किया। चलिए अब इसे ओपन करते हैं। ओके, पूरे के लिए एक अलग सी जगह है। तो ये अमेज़ॉन से आया है, और इसकी सेफ्टी को तो मुझे कुछ अच्छी खास नहीं लगी, क्योंकि ऐसे इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स के लिए कुछ ऊपर कवर, पॉपअप्स कवर्स होने चाहिए, फॉर्म के कुछ होना चाहिए, बट इसमें से कुछ नहीं है। तो -1 फॉर दिस अनसेफ्टी, है ना। तो सेफ्टी दोगे, पता लगेगा कि भाई सही जगह से आया है ना। कागज ही है ना ये। तो ये निकला है इसका बिल। ऐसा लगा है जैसे कि देखिए ज़बरदस्ती का फाड़ के भेज दिया। ये देखो सही से इसकी कटिंग भी नहीं हुई है, ऐसे ही भेज दिया। तो भैया जो भी है, कौन सी कंपनी है ये, और क्या चीज़ है, क्या है ये, इसके तो बिल भी ढंग से नहीं है। इससे अच्छा तो हमारे ERPs में बिल निकलते हैं भाई। देखो ये आया है शिपिंग फ्रॉम के ओवरसीज़ कॉरपोरेशन। के ओवरसीज़ कॉरपोरेशन। भैया देखिए इस तरीके से बिल बनाते हैं। सो कैन यू एक्सप्लेन मी। एक प्रॉपर बिल भी नहीं है, और देखिए कैसे फाड़ा है, जैसे कि पता नहीं कहाँ से कहीं फंसा होगा पेपर। बहुत गलत। -2 भाई, रेटिंग कम हो रही है, समझ रहे हो, लाइव में रेटिंग कम हो रही है। तो देखिए, देखिए बॉक्स तो ठीक लग रहा है, बट मुझे कहीं पर इसकी सील दिखाई दे रही है। मुझे इसके कहीं पर सील नहीं दिखाई दे रही है, जिससे मैं बता पाऊँ। देखिए ये कॉम्बो है ईवो फॉक्स का। ईवो फॉक्स का लोगो यहाँ पे लगा हुआ है। सो इसके अंदर निकला है हमारा, जाना है, एक टाइम टू से योर टारगेट ईवो फॉक्स टर्न ओवर टू सी हाउ। तो ये कुछ क्या दे रखा है, वांटेड का कुछ दे रखा है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। चलिए आपके सामने पढ़ते हैं। गेम दैट कैन रिप्रेजेंट द ईवो फॉक्स ट्राइब। ऑल दिस इज मोर टाइम टू शेयर टू ईवो फॉक्स अनबॉक्सिंग पिक रील विद अस ऑन @evo.fox। देखा, तो भैया आपकी अनबॉक्सिंग की हम वीडियो भेजेंगे आपको, अनबॉक्सिंग की पिक्स भेजेंगे, रील भेजेंगे @evo.fox के अंदर। तो उसी के लिए बना रहे हैं ना हम। बहुत बढ़िया। तो स्टेप 1 ये होगा कि शेयर अ रील ऑन योर न्यू ईवो फॉक्स गियर। ठीक है, फिर क्या करेंगे, टैग अ फ्रेंड ऑफ योर @evofox.com। ठीक है, टैग करेंगे। इफ़ योर रील विंस द ईवो फॉक्स पोल ऑन ईवो फॉक्स विन फ्री एंड गियर। तो हमें क्या मिलेगा, हमें इसे तो लिखा ही नहीं उन्होंने कि कुछ मिलेगा हमें। तो एक देखिए भाई साहब, ये बड़ा अच्छा लगा मेरे को। ये है कहीं लगाने के लिए, ईवो फॉक्स प्ले विद पावर, एक रेड कलर का और एक ब्लू कलर का। तो ये देखिए, तो इसके लिए एक +1 कर सकते हैं। वैसे भी यार ये तो गियर दोगे ना, इतने पैसे दिए हैं तो सबसे पहले हम कीबोर्ड ओपन करते हैं। तो ये कीबोर्ड है करीबन 87 कीज़ है आई थिंक इसमें, क्योंकि इसमें नंबर कीज़ नहीं है ना। ओ ला ला ला। तो देखिए, तो बिल्डअप क्वालिटी मुझे ठीक लगी है, और आपको तो दिखाई नहीं दे रहा होगा। और इसकी जो कीज़ हैं
वो थोड़ा मुझे फ्लोटिंग लग रहे हैं कीज़, ये देखिए हवा में उड़ते हुए। और इसमें एक स्पेस बचा हुआ है कि आपके नंबर्स कीज़ इसमें नहीं दें, तो एक अच्छी बात यह है कि इसमें नंबर्स की फैसिलिटी नहीं है। और एक वायर इसकी जो अच्छी लग रही है मेरे को कि वायर थोड़ी अच्छी है, बिल्डअप क्वालिटी अच्छी है। और एक मैग्नेटिक ये भी है, आई थिंक मैग्नेटिक ही होना चाहिए, जो कि आपकी स्पीड बढ़ाता है। चलिए इसको एक बार इसका कलर चमका के देखते हैं। तो इसे मैं लगा देता हूँ अपने इसमें, इसकी कलर स्लाइड्स देख लेते हैं एक बार। ओके सो होप सो आपको दिख रहा होगा। पर इधर लाइट नहीं दिख रही कुछ, इधर ब्लू कलर की है। मैं एक बार इसे बंद करूँ। सो इस तरीके से देखो लाइट जल रही है। और इसमें करीबन कह रहे हैं 6 कलर्स चेंज होते हैं, बट मैंने तो ना दिख रहा है। अरे क्या हो गया, कलर चेंजेस 7 कलर साइकिल ब्रीथिंग एलईडी लाइट्स हैं इसमें। बट आपको तो कैसे दिखाऊँ मैं, ये देखिए ईवोफॉक्स का लोगो। तो लुक वाइज तो मुझे ठीक लग रहा है। परफॉर्मेंस वाइज अभी हम थोड़ा सा इसे टेस्टिंग करेंगे, आपको बताएंगे। लाइट उसकी बिल्डअप क्वालिटी ठीक लग रही है। और यहाँ पर पता नहीं क्या चीज़ है, ये एक टैग है पेजा पेज की, ये देखिए विक्रम सिंह नेगी उल्फ AKA बाबा। तो भाई साहब जो इसकी वो है वो मुझे अच्छी लगी। बड़ी लाइट को बुझ गई, क्या है लाइट, का है बुझ गई, हाई लाइट बुझ गई भाई। ये स्पेस की थोड़ी सी, अरे ये स्पेस की हिल रही है, स्पेस की हिल रही है, काहे हिल रही है भाई। चलिए अब देखते हैं इसका माउस, इसका गेमिंग माउस। तो ये है वायर्ड, देखिए लुक्स नाइस। अगर आपको ऐसे दिखा दूँ तो चलिए अब इसे लगा के भी दिखाते हैं। तो ये फॉक्स का लोगो थोड़ा हैवी है, लुक्स नाइस। तो इसका स्मूथनेस है और इसमें कुछ 6 कीज़ हैं जो कि इसको गेमिंग के लिए कंपैटिबल बनाती है। माउस में मोस्टली 1 2 3 कीज़ होती हैं, बट इसमें है यानी कि 4 कीज़ होती हैं, सॉरी, बट इसमें है 6 बटन्स। सो लेफ़्ट राइट मिडल व्हील और साइड में अंगूठे पे 2 कीज़ और है ना। तो बिल्डअप क्वालिटी के लिए भाई मार्क्स दूंगा, बट जो इसकी इन्होंने जो अमेज़ॉन की तरफ से और तुम्हारे सप्लायर की तरफ से जो इन्फॉर्मेशन मतलब जो भी चीज़ें मिली हैं वो मुझे कुछ नॉट अप टू द मार्क है, तो उसके लिए मैं कुछ कम दूंगा। और अब गेम खेलेंगे तो ये हमें इसका एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन पता लगेगी। चलिए थैंक यू वेरी मच। अगर आपको पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, और ईवोफॉक्स से रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट करें और मैं आपको बताऊंगा कि मेरा फुल एक्सपीरियंस क्या है आफ्टर द यूजिंग दिस प्रोडक्ट। अभी तो अनबॉक्सिंग है, सो इसके बाद मैं इसे यूज़ करूँगा, फर्स्ट टाइम मैं यूज़ कर रहा हूँ, सो कुछ भी हो सकता है ब्रो। सो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू वेरी मच।